एक एक्सपेरिमेंट करने लगे। वालदा साहिबा ने कहा है कि इनको बटेरों को उठा के ये चूज़ों के साथ बड़े केज में डाल दो, तो देखते हैं क्या होता है। इनको अब इसके साथ छोड़ने लगे, देखते हैं क्या एक्सपेरिमेंट होता है। वो चूज़े तो उसको शुरू ही हो गए हैं। ओए इंसान बनो, बंदे बनो, ओए बंदे बनो। मुझे था कि चूज़ों को ना मारे, वो तो चूज़े इसको लग पड़े। नो